दिस इज सुमन द्विवेदी एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, जहां आपको मिलती है लेटेस्ट जॉब की इन्फॉर्मेशन, एजुकेशनल टिप्स और मोटिवेशन कंटेंट बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, 100% सही जानकारी के साथ। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सीबीएसई रिक्रूटमेंट 2025 के बारे में, जिसमें 212 पोस्ट के लिए एप्लीकेशंस आई हैं। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना ताकि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो जाएं। दोस्तों सीबीएसई रिक्रूटमेंट 2025 एक जबरदस्त अपॉर्चुनिटी लेकर आया है। इसमें सुपरिटेंडेंट एंड जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए 212 वैकेंसीज हैं। इसकी सैलरी स्ट्रक्चर काफ़ी अट्रैक्टिव है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बिल्कुल सिंपल है। तो इस वीडियो में आपको हर तरह की डिटेल मिलेगी, जैसे क्वालिफिकेशन, सिलेक्शन प्रोसेस और कैसे अप्लाई करना है। आप सोचिए, अगर आप एक रेप्यूटेड ऑर्गेनाइजेशन जैसे सीबीएसई का हिस्सा बन जाएं तो करियर और जॉब सिक्योरिटी को कितना अच्छा मौका मिलेगा। इस वीडियो को एंड तक देखें क्योंकि मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स भी दूंगी जो एप्लीकेशन और एग्ज़ाम प्रिपरेशन के लिए ज़रूरी है। अगर आप एक गवर्नमेंट जॉब के लिए सीरियस हैं तो ये अपॉर्चुनिटी मिस मत करिए। साथ ही मैं आपके लिए एक कंसाइज समरी लेके आई हूँ जिसमें सारी ज़रूरी डिटेल्स हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। पहले बात करते हैं पोस्ट डिटेल की। सीबीएसई ने 2 कैटेगरी के लिए इंफॉर्मेशन नोटिफिकेशन दिए हैं, ग्रुप बी सुपरिटेंडेंट एंड ग्रुप सी जूनियर असिस्टेंट। इनका सैलरी पैकेज भी काफ़ी अच्छा है। सुपरिटेंडेंट का 35,400 से लेके 1,12,400 एंड जूनियर असिस्टेंट का 19,900 से लेके 63,200 के बीच है। दोस्तों अगर आपने बैचलर डिग्री कंप्लीट कर ली है और कंप्यूटर एप्लीकेशन की बेसिक नॉलेज है तो आप सुपरिटेंडेंट पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ 12th पास हैं और टाइपिंग स्किल्स में एक्सपर्ट हैं तो जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए परफेक्ट ऑप्शन है आपके लिए। सीबीएसई रिक्रूटमेंट का एप्लीकेशन प्रोसेस 2 जनवरी 2025 से स्टार्ट हो गया है और 31 जनवरी 2025 तक चलेगा। तो जल्दी से अप्लाई करिए क्योंकि टाइम लिमिटेड है। आपको बस एक टाइपिंग स्पीड क्वालिफाई करनी है और एग्ज़ाम की तैयारी के लिए मैं अगली वीडियो में आपको सिलेबस एंड इम्पॉर्टेंट रिसोर्सेज भी शेयर करूंगी। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। अब इस जॉब की हाईलाइट समरी को देखते हैं। सीबीएसई रिक्रूटमेंट है 2025 का। ऑर्गेनाइजेशन ऑब्वियसली सीबीएसई है। पोस्ट है सुपरिटेंडेंट के एंड जूनियर असिस्टेंट की। वैकेंसी है 212। कैटेगरी है सरकारी नौकरी। मोड ऑफ एप्लीकेशन ऑनलाइन है। सिलेक्शन प्रोसेस है सुपरिटेंडेंट के लिए टियर 1, टियर 2 एंड स्किल टेस्ट है। जूनियर असिस्टेंट के लिए टियर 1 और स्किल टेस्ट रहेगा। सैलरी डिटेल्स में अगर आप बात करते हैं, सुपरिटेंडेंट के लिए 35,400 से लेकर 1,12,400 तक रहेगा और जूनियर असिस्टेंट के पोस्ट के लिए 19,900 से लेकर 63,200 तक रहेगा। जॉब लोकेशन पैन इंडिया रहेगी। ऑफिशियल जो वेबसाइट है वो cbse.government.in, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी। इम्पॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो नोटिफिकेशन जो रिलीज़ हुआ है वो 31 दिसंबर को हो चुका था। ऑनलाइन एप्लीकेशन जो स्टार्ट होगी वो 2 जनवरी से हो चुकी है और लास्ट डेट जो अप्लाई करने की है वो 31 जनवरी है। फ़ी पेमेंट डेडलाइन है वो भी 31 जनवरी है और एग्ज़ाम की जो डेट है वो अभी तक आई नहीं है, वो आपको आगे वीडियो में मैं आपको इन्फॉर्म कर दूँगी। एप्लीकेशन फ़ीस जो है वो अनरिजर्व ओबीसी ईडब्ल्यू इसके लिए 800 पर पोस्ट है और एसटी, एससी, पीडब्ल्यूबीडी वुमेन और एक्स सर्विसमैन के लिए कोई फ़ी नहीं है यहाँ पर। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो सुपरिटेंडेंट के लिए बैचलर डिग्री एक अच्छी यूनिवर्सिटी से कंप्यूटर एप्लीकेशंस नॉलेज, विंडो, एमएस ऑफिस, इंटरनेट आना चाहिए। टाइपिंग स्पीड आपकी 35 WPM से लेकर 30 WPM 30 WPM इंग्लिश की होनी चाहिए और 30 WPM हिंदी की भी होनी चाहिए। जूनियर असिस्टेंट में 12th क्लास या उसके इक्विवेलेंट फ्रॉम ऑफ रिकॉग्नाइज बोर्ड यूनिवर्सिटी। टाइपिंग स्पीड इसमें होनी चाहिए सेम 35 WPM इंग्लिश में और 30 WPM हिंदी में। अगर आप डिटेल्ड नोटिफिकेशन देखना चाहते हैं तो ऑफिशियल वेबसाइट cbse.gov.in पर विजिट करें। दोस्तों इस गोल्डन अपॉर्चुनिटी को मिस मत करिए। अप्लाई करने का प्रोसेस सिंपल है और अगर आपके पास रिक्वायर्ड क्वालिफिकेशन और स्किल्स हैं तो तुरंत अप्लाई करें।
अगले कुछ वीडियो में मैं एग्ज़ाम प्रिपरेशन टिप्स और सिलेबस की पूरी जानकारी दूँगी। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको कोई भी अपडेट मिस ना हो। लेकिन उससे पहले यहाँ कुछ टिप्स जो मैंने शुरू में आपको बोला था, वो ज़रूर सुनें। इम्पॉर्टेंट टिप्स हैं सीबीएसई रिक्रूटमेंट के लिए एप्लीकेशन एग्ज़ाम पैटर्न जैसा होता है, तो उसके लिए मैं कुछ आपको बताने वाली हूँ। तो दोस्तों, सीबीएसई रिक्रूटमेंट 2025 में सक्सेस पाने के लिए सिर्फ आपको अप्लाई करना ही काफ़ी नहीं है, बल्कि एक स्मार्ट स्ट्रैटेजी और फोकस प्रिपरेशन की ज़रूरत होती है। तो चलिए मैं आपको कुछ इम्पॉर्टेंट टिप्स बताती हूँ, आपके लिए बहुत यूज़फुल रहेंगे। जैसे एप्लीकेशन टिप्स के बारे में बात करते हैं, तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया समझिए सबसे पहले। अप्लाई करने से पहले इंश्योर करें कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरी तरह से मीट करते हैं कि नहीं, जैसे एजुकेशन क्वालिफिकेशन और टाइपिंग स्पीड। सेकंड, डॉक्यूमेंट्स रेडी करें। तो स्कैन और अपलोड के लिए रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट जैसे फ़ोटोग्राफ्स, सिग्नेचर, एजुकेशन सर्टिफिकेट्स एंड कास्ट सर्टिफिकेट्स अगर एप्लीकेबल हो तो रेडी रखिए। एप्लीकेशन फ़ीस टाइम पर भरें। एप्लीकेशन फ़ीस का पेमेंट 31 जनवरी 2025 तक होगा, तो डेडलाइन से पहले पेमेंट ज़रूर कंप्लीट करें। फॉर्म को डबल चेक करें। सबमिट करने से पहले फॉर्म को ज़रूर चेक करें ताकि कोई एरर ना हो। फिर सेकंड टिप्स मैं दे रही हूँ, एग्ज़ाम प्रिपरेशन टिप्स है। इसमें आप सबसे पहले ध्यान दीजिए, सिलेबस और एग्ज़ाम पैटर्न समझिए। सीबीएसई के प्रीवियस एग्ज़ाम के सिलेबस और पैटर्न समझना बहुत ज़रूरी है इसके लिए। लाइकली टॉपिक्स जैसे जनरल नॉलेज, रीजनिंग, मैथमेटिक्स, इंग्लिश लैंग्वेज और कंप्यूटर लैंग्वेज। सेकंड है, डेली टाइम टेबल बनाइए। अपना प्रिपरेशन शेड्यूल बनाइए और हर सब्जेक्ट के लिए स्पेसिफिक टाइम अलॉट कीजिए। डेली टाइपिंग प्रैक्टिस ज़रूर करें क्योंकि टाइपिंग टेस्ट मैंडेटरी होगा। थर्ड है, प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करें। सीबीएसई के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करें, अपनी स्पीड और एक्यूरेसी इम्प्रूव करें। फोर्थ है, टाइपिंग स्पीड इम्प्रूव करें। हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग के लिए फ्री टूल्स और टाइपिंग ट्यूटर्स सॉफ्टवेयर्स का यूज़ करें। मिनिमम 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश होना चाहिए और 30 वर्ड पर मिनट हिंदी होना चाहिए। तो इसके लिए अगर आप चाहते हैं तो मुझे कमेंट में करना, तो मैं आपको वो टाइपिंग टूल्स दे दूँगी जिसकी हेल्प से आप टाइपिंग स्पीड बढ़ा सकते हैं। करंट अफेयर्स पढ़ें। 5th नंबर में मैं आपको बताने वाली हूँ, करंट अफेयर्स पढ़ें। रोज़ाना करंट अफेयर्स एंड जीके के लिए ट्रस्टेड ऐप्स और न्यूज़पेपर फॉलो करें। अगर आपको ये भी चाहिए, तो अगर आप चाहते हैं कि मैं जीके के ऐसे कुछ क्वेश्चंस लेके आऊँ आपके साथ, जो करंट अफेयर्स लेके आऊँ, तो मैं ज़रूर लेके आऊँगी। आप मुझे बस कमेंट कीजिएगा। ये तो हुई बात एग्ज़ाम प्रिपरेशन टिप्स की। अगर हम टाइम मैनेजमेंट की बात करें तो उसके लिए कुछ टिप्स हैं। जैसे फर्स्ट नंबर पे मैं बताऊँगी आपको, स्ट्रॉन्ग एरियाज़ पीई फोकस करें। जो सब्जेक्ट या टॉपिक आपको अच्छे से आता है उन्हें और स्ट्रॉन्ग बनाएं। वीक एरिया पर एक्स्ट्रा प्रैक्टिस करें। सेकंड है, ब्रेक्स का ध्यान रखें। लॉन्ग स्टडी आवर्स के बाद शॉर्ट ब्रेक्स लेना ज़रूरी होता है ताकि आप रिफ़्रेश फ़ील करें और फोकस बना रहें। इसमें आप अपने एंटरटेनमेंट के लिए कुछ भी कर सकते हैं, जैसे मूवी देख सकते हैं या फिर कुछ भी कर सकते हैं, पर एंटरटेनमेंट करना बहुत ज़रूरी है, लगातार ना पढ़ें। फोर्थ है, मोटिवेशन एंड कंसिस्टेंसी। तो ये बहुत ज़रूरी है, मोटिवेटेड रहना बहुत ज़रूरी है। अपने गोल को याद रखें और डेली उस पर काम करें। पॉजिटिव माइंडसेट रखें। देखिए दोस्तों, अगर आपने एक दिन में कुछ घंटे ही निकाल लिए तो भी बहुत है, पर अगर आपने एक दिन मिस कर दिया तो आपका सेकंड डे ज़रूर मिस होगा, थर्ड डे ज़रूर मिस होगा। कभी आप करेंगे, कभी नहीं करेंगे। तो इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर आप पढ़ रहे हैं तो आप हर दिन चाहे आधा घंटा या 1 घंटा दें या 15 मिनट ही, पर अपने दिन को तोड़ना मत। इससे क्या होता है कि हमारा माइंड बहुत अच्छे से गेम प्ले करता है। वो आपको, अगर ये आपने एक दिन ब्रेक कर दिया तो वो बोलेगा चलो ठीक है, अभी तो बहुत दिन है, 4-5 दिन के बाद कर लेंगे। तो ये मोटिवेशन आपको रखना है और आपको लगातार इसमें कोशिश करनी है। मोटिवेशन वीडियो या कोट्स पढ़ें जो आपको इंस्पायर्ड रखते हैं, या फिर ऐसे वीडियोस देखें जो इसमें ऑलरेडी प्रिपेयर कर चुके हैं, वो क्रैक कर चुके हैं इस एग्ज़ाम को। और सेकंड नंबर में चैनल को फॉलो करो। मैं आपको रेगुलर अपडेट्स और प्रिपरेशन टिप्स देती रहूँगी। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपको हर नोटिफिकेशन मिलती रहे। दोस्तों, अगर आप इन टिप्स को
फॉलो करेंगे तो आपको सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएँगे। अगर आपको किसी भी टॉपिक या प्रिपरेशन के किसी भी पार्ट में हेल्प चाहिए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मिलते हैं अगली वीडियो में सिलेबस और इम्पोर्टेंट रिसोर्सेज के साथ। तब तक के लिए ऑल द बेस्ट फॉर योर प्रिपरेशन। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ और मिलकर आप लोग पढ़िए। जितने फ्रेंड्स को शेयर करेंगे और जितने फ्रेंड्स के साथ इस एग्ज़ाम को देंगे उतना ही मज़ा आएगा। पर सेल्फ स्टडी सबसे बेस्ट होती है। फिर भी अगर आपको मोटिवेटेड रहना, आपके कोई फ्रेंड्स के साथ करना है इसे जॉइन, तो आप उनको भी राय दीजिए और आप खुद भी जॉइन कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ और कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए।